अस्सलाम वालेकुम वेवर, कैसे हो? देखो जनाब, आज तेज़ बारिश है, बहुत तेज़ बारिश है। और ये सब लोग देखो खोखे के नीचे अभी खड़े हो रहे हैं और अपने आप को बचा रहे हैं बारिश से। और बाहर इतनी तेज़ बारिश लगी है, ये देखो लोग जनाब सेल्फियाँ भी बना रहे हैं, वीडियो बना रहे हैं। हाँ, तकड़ा जो ये सब्ज़ी और फ्रूट की दुकान है, जो सब्ज़ी सारी गिल्ली हो गई है इस टाइम, पूरी सिजी भी है। तो जनाब बारिश तो कोई था कस शस चढ़े हुए ऐ तक लो बूटे ने अपरो जनाब पानी टहना पिया। ये देखो पौधों से पानी गिर रहा है और ये बारिश बहुत तेज़ है माशाल्लाह। उधर कैरी डब्बा खड़ा है, बारिश में बिल्कुल गीला हो गया है। ये देखो मेरे पीछे ये जो बंदे बैठे हुए हैं, ये अभी बारिश में आए हैं तो बिल्कुल गीले होकर यहाँ बैठे हैं। अभी इनके लिए मैं आग जलाऊंगा और इनको जनाब खुश करूंगा, ठीक है। और अगली वीडियो के लिए आप इंतज़ार करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और इसमें व्यू दें। सबका शुक्रिया। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। ओके बाय।